इस तरह की बात नहीं कर सकता। ये खुदगर्जी, ये लालच, ये वक्ती तौर पर किसी शख्स को इस्तेमाल करना, टिश्यू पेपर बनाना, यह अहले ईमान का तो तरीका ही नहीं। वो तो याद रखते हैं हर एक का एहसान। वो तो किसी ने मोहब्बत की हो तो उसका ख्याल रखते हैं। कितने लोग थे इन्होंने हमें सहारा दिया, कितने लोग थे जिंदगी के मोड़ पर किस तरह करके उन्होंने हमारे साथ शफकतें की। मैंने तो कॉलेज में देखा है कि जिनको बिल्कुल दुनियादार नौजवान कहा जाता है और कोई दीनी तारुफ और दीनी वज़ादारी नहीं रखते, वो भी एक दूसरे की फीसें दे रहे होते हैं। वो भी एक दूसरे को कह रहे होते हैं चल यार सैर पे जाना है, चलते हैं। लेकिन किसी की नेकी को याद भी तो रखा जाए। हालात बदलते ही उन्वान भी बदल जाए। थोड़ी सी